दोस्तों आप लोग जेट सब्जेक्ट को तो जानते ही होंगे, जिनके बारे में आप लोगों को पता ही होगा कि उनका नेपाल राइड के दौरान खतरनाक से एक्सीडेंट हो गया था, जिसमें उनको काफी सीरियस इंजरी भी हुई थी। फिलहाल वो उस इंजरी से काफी ज्यादा रिकवर भी हो चुके हैं। हाँ, तो उस एक्सीडेंट में उनके H2 का भी काफी बुरा हाल हो चुका था, जिसे उन्होंने रिपेयर करवाने के लिए भी दे दिया था, जिसका रिपेयरिंग कॉस्ट करीब 20 लाख रुपए होगा, ऐसा वो बताए हुए थे। तो देखिए वो H2 को लेकर कुछ ऐसी रील शेयर करे हुए हैं। फाइनली अपनी बाइक स्टार्ट हो चुकी है और सच में इतनी खुशी हो रही है ना दिल से। एक बार आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। लेट्स सी अब H2 कब तक रेडी होती है।